जेड़ा नामी ग्रामी होवे या तुहारी नस्ल विच किसे तैयार कीता होवे जेड़ा दा रिकॉर्ड हाले तक ना त्रुट्टा होवे ओदे वजन दा या ओदे पैसां दा? हाँ हे केड़ा है कोई दसदा? अच्छा उसू चाहे जितना खर्चा थी वे कोई मसला नहीं, खर्चा भी दसाओ और खुराक भी दसाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर, क्या हाल चाल है? उम्मीद करना भी सारे दोस्त अहबाब भैणा बिरा अल्लाह दे फजलो करम नाल ठीक हो से अल्लाह पाक सारे दोस्तों खुश रखे और वसते रहो। अज जी गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो मेरे डेढ़ पास वाल ही थे बैठे हैं कि जिन्हें मैं भिड़दा रहा मैं नहीं भिड़दा ना रहा, नली तो धांदा रहा। उस तो बाद अज वीडियो के किसी अच्छे शौकीन अच्छे फार्मर अच्छे इंसान ना मिलावन दा मेरे को एक अपरचुनिटी है, एक मौका आई, तो मैं आख्या चलो तुहानू एक अच्छे फार्मर ना मिलवाने जोड़ा कि बचपन तो शौक करन लगे। और अज गर्मी बहुत ज़्यादा है, बाहर बहुत गर्मी है, तो इस वास्ते ये पखे के तले बैठे हैं और भाई नाल सवाल जवाब करेसूँ तो इंशाल्लाह मज़ा आसी और बड़े अच्छे अच्छे सवाल पूछूँ और बड़े अच्छे अच्छे जवाब देसें। तारिक हुसैन, कितना अरसा थी गया तेन शौक करें भेड़ां दा शौक? 25 साल। किन्ने ता शौक शुरू किया? माल रख दिया थोड़ा हल्का ही रखना है, चंगा माल रखे बंदा फायदा चंगा थी। अच्छा, ये चंगा माल चंगे माल ते हल्के माल कोई फर्क है? केड़ा फर्क? चंगा माल हो सी तो मेहनत करे से वो नोट तक चंगे दे सी इन्हें गल हल्का हो सी तो वो दिख रहे थे हल्के तू डा रात कर चंगा हिको रात तो वो फायदा। क्या बात है, ये चीज़ मैनू तकरीबन 6 महीने वीडियो बनाने थी गई तारिक, ये गल किसी ने दसाई जी तुसा दसाई भाई चंगे ते उतनी मेहनत और माड़े ते भी उतनी मेहनत, ठीक है, लेकिन फायदा ज़्यादा चंगा करे सी। अच्छा, जिले तैं शौक शुरू की आई केड़े सन ने शुरू की आई? 2003 मेरी 2003 की पैदाइश शादी थी है। अच्छा, 2003 दे विच तुसां शौक शुरू की है, तो कितने जानवरों के शौक शुरू की? एक बकरी तू व कितने जानवर बनाए? अच्छा बकरी मेरी घर वाले ने ढाई है, उससे अच्छा तेरी घर वाले ने दाज दे भी ढाई है एक बकरी। अच्छा, उस बकरी का पहला बकरा मैं बेच के थे शौक शुरू की थी। बहुत अच्छे, तुम्हारी शौक जी शुरू थी है बड़ी 3800 रुपये का बकरा बिका 3800 लाला उड़ा 3800 आई 38,000 है उसे 3800 वाले बकरे को मेरे को भाई उससे क्या बात है, क्या बात है। अच्छा लाला अच्छा गाँव की आई बात गाँव के गाँव का वध दी गया माशाल्लाह। अच्छा, वो बकरा बेच के मैं बच्चा कितना 42,000 जी बच्चा बेच के तो मैं उसको बैठ दी थी, बैठ तैयार थी तो बात तक गाँव बनती थी माशाल्लाह। हम ट्राई खड़ियन एक बेच छोड़ी बच्चे भी बेचे नहीं। अच्छा अच्छा लाला तारिक, तुहारी जी स्टोरी है बड़ी मज़ेदार है, यानी कि इंटरस्टिंग है। तो तुसा यानी कि एक बकरा बेचा उहदे विचों गां गी और गां आई ढेर। मैं थोड़ा ज़्यादा सिर न खपैसा क्योंकि तुसा ती धावना भी रोटी भी खावनी माल तो हुणे तुसा बद्दा ये मैंने दसाओ कि 2003 तो तुसा शौक शुरू किया और हलते शुरू हुई, तब भेड़ां दी विच सारा तो अच्छी क्वालिटी दी भेड़ केड़ी? अच्छी तो अच्छी क्वालिटी कजली खुशाब वाली कजली, उदा क्या फायदा है? उदी नस्ल बहुत अच्छी है, उदी जितनी तू मेहनत करे से उतना तक वो फायदा नहीं। अच्छा अच्छा, खुशाब वाली कजली, लेकिन ज़्यादातर लोग सारे इलाके जरा जल्दी घाटी मुंह दे विच उठू आवे भेज इथू दा लेला मिले रातों वाले भेज बात है। अच्छा अच्छा खुशाब वाले लोग सारे अच्छा वो घाट पल दियाँ उन्हों का तारे कन्ना दे मैं बड़े मसाइल सुने, मैं हल्दी शौक की थी को नहीं, लेकिन क्रेसा दा मैं सुना है भाई पानी पै रहा है। अच्छा चिट्टे कानून गांव खराब करी ना। अच्छा दूधिया चावल अपनी हिफाजत बड़ी करनी कन्ना। अच्छा कानून बहुत बड़े थले जमीन ते लगे जल्दी जाते
तो वो कोई कंडा लग गया, कोई कील लग गया, कुछ लग गई तो वो खराब थे कान। अच्छा कंडा नाल कान पक पाਉਂਦੇ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਇਲਾਜ इलाज उन्होंने ਹੁੰਦਾ है बायोडीन लाओ, अच्छा ग्लिसरीन, अच्छा जख्म साफ रखो। अच्छा ये तो तुहारी दास्तान मैं सुन गई है कि तुस शौक कि'यां शुरू की और चलो कजली तुहारी पसंदीदी भेड़ां कजलियां मेरियां भी कजलियां तो हुण ये दसाओ कि कुर्बानी वास्ते कुर्बानी च तकरीबन एक महीना ते 10 दिहाड़ रहिंदे 10 डी रहिंदे ना ये दसाओ कि एक महीना 10 दिहाड़ां दे विच अगर एक बंदा अज घेनावे यानी कि जानवर ठीक है उसनूं केड़ी खुराक देवे कि वो कुर्बानी तक बिल्कुल तैयार थी वैसी और चाहे जितना खर्चा थी वे कोई मसला नहीं खर्चा भी दसाओ और खुराक भी दसाओ उसको खर्चा जितना थी वे पे कोई मसला नहीं, 10,000 थी वैसी उसको खल ते वंडा। अच्छा खल वंडा ते चौकर हो गया, चौकर हो गई एक खवाओ रोटी सवेरे थोड़ी सी खवाओ, अच्छा शाम को इतने दाने खवाओ कड़क। अच्छा वो वजन वधे सी वजन उठे सी वंडा गोश्त वाला। अच्छा गोश्त वाला वंडा गोश्त वाला वंडा उसमें पानी पी सी तो वजन बस। तुसां अपनी जिंदगी दे विच करां कोई जानवर तैयार कीता जेड़ा नामी ग्रामी होवे या तुहारी नस्ल च किसे तैयार कीता होवे जेड़ा दा रिकॉर्ड हाले तक ना त्रुट्टा होवे ओदे वजन दा या ओदे पैसां दा? हां हे केड़ा कोई दास्ता? अच्छा इस लेले तैयार कीते माशाल्लाह इन लेले तैयार कीते शाह वाले घेना है 15,000 का 18,000 का 80,000 रुपए का ले ले इसमें। अच्छा 15 का गिन के 80,000 का 80,000 का आज तो 10 साल 15 साल पहले। अच्छा हुन तो वो ले लगा होवे तो 2 लाख रुपए का ले। क्या बात है। अच्छा 3 जी दिहाड़े गर्मी बहुत ज़्यादा है बाहर देखो तो उक्का ना किन्ने आदन भाई तंदूर बलदा पे हुण तुसां अपने सारा तो पहले तो ये दसो इतनी गर्मी दे विच फल्लां वालियां भेड़ां जड़ियां होंदियां न अज तो पहले गर्मी ज़्यादा पौंदी उसी ठीक है सर्दी भी ज़्यादा पौंदी उसी तो ये दसो भाई गर्मी दे विच फल्लां वालियां भेड़ां दी तुसां केड़ी हिफाजत करेंदे केड़ी शे देंदे जो फ्रेश रहंदियां? देने जो अच्छा ते थिया उसू ते जो डाल के अच्छा दूधी दो थी पिलाने। अच्छा ते धवे ने दूजे दी तीजे खवा देता। अच्छा ठंडे थी वेंदे न ठंडे थी वो जितनी दो थी होंदी है ना ठंडी होंदी। अच्छा जो ते उसू ठंडा बिल्कुल ठंडा ये फायदा करेंदे। अच्छा कुर्बानी वास्ते तुस तैयार करना है तो खल वंडा चौकर ते मकाई दे सकते हो? मकाई ठंडी गरम है? मकाई ठंडी है खल वंडा गरम। अच्छा खल अच्छा लाला माल दा दूध ज़्यादा करावण दा क्या तरीका है? क्या तुसां अपनी जिंदगी च केड़ा तरीका दिता है कि कोई भेड़ां सोनियां होसन उन्हां दा दूध घट होंदा सी उन्हां केड़ी दवाई या खुराक देंदे जो दूध वधावनियां? दूध वास्ते ये वंडा वंडा कोई देसी खुराक? देसी खुराक तो ऐसा तो ये खा लेते। अच्छा रोटी करती बस। अच्छा मिस्सां चो सारां चो चंगा मिस सके? मिस्सा मूंगी दा चंगा है सारा चुका। अच्छा हमारा तो चना देगा तो लेकिन मूंगी का मिस्सा है छान के पाओ में। अच्छा मूंगी का मिस्सा ना चार मौजूद है। अच्छा हुण भी तुसां कोई तैयार कीती पे जानवर? हां हे विच सो कुर्बानी ते इंशाल्लाह देखण तोरा जानवर भी देखसूं आज पिछले टाइम शाम वेले ते तोरी बहुत मेहरबानी तुसां टाइम दिता सानू तुसां अच्छी मालूमात दसाई और बहुत मज़ा आ जाए।